सबसे पहले अब इन दिल्ली वासियों की एकता का सिंबल हमें उड़ाना पड़ेगा। एक मिनट, यूनिटी का सिंबल उड़ाना पड़ेगा? ये कम्युनिटी हॉल, पूरा कम्युनिटी हॉल उड़ाना है। शिट भाई, जल्दी हमारा कम्युनिटी हॉल उड़ा रही है। जल्दी करो। भाई हमारा कम्युनिटी हॉल उड़ा रही है भाई। जला दे। ओए वो चला। भाई हमारा लिली विल हमारी आंखों के आगे भाई। यार क्या इधर, अबे इन लोगों ने आग लगा दी पूरी उसमें। अबे हमारे आग लगा दी भाई।